नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का डेडिकेशन हब के इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों अभी अभी आयोग की वेबसाइट यानी कि UKSSC पर एक लेटेस्ट नोटिफिकेशन जारी किया गया है। और दोस्तों ये नोटिफिकेशन संबंधित है आपका हाई कोर्ट क्लर्क यानी कि कनिष्ठ सहायक का जो पेपर होना था, जो आपका टाइपिंग टेस्ट होना था, जो पद कोड 133 है, इसका जो टाइपिंग टेस्ट होना था उसके एडमिट कार्ड आयोग की तरफ से यहाँ पर जारी कर दिए गए हैं। अब आप इसको यहाँ पर कैसे डाउनलोड कर सकते हैं तो वो पूरी प्रक्रिया मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि माननीय उच्च न्यायालय नैनीताल उत्तराखंड के अधीनस्थ सेवा चयन आयोग जिला एवं परिवार न्यायालय में कनिष्ठ सहायक ओनली टाइपिंग टेस्ट एडमिट कार्ड क्लिक हियर। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है सबसे पहले, और आप अपने मोबाइल पर भी इसको चेक कर सकते हैं बहुत इजीली। तो मोबाइल पर ही मैं आपको यहाँ पर पूरी प्रक्रिया बता रहा हूँ। तो पद कोड 133 के लिए यहाँ पर आपको क्लिक करना है। ये आपको दिख रहा है पद कोड 133 पद नाम कनिष्ठ सहायक टंकण परीक्षा का प्रवेश पत्र डाउनलोड करने हेतु क्लिक करें। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है और दोस्तों इसके बाद खुल रहा है आपका एक पेज जिसमें आपको कुछ इन्फॉर्मेशन डालनी है आपकी। पहला डालना है आपको अभ्यर्थी का नाम यानी कि कैंडिडेट नेम, और दूसरा डालना है आपको पिता का नाम यानी कि फादर्स नेम। और दोनों डालने के बाद आपको यहाँ पर सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। आपने दोस्तों इससे पहले की वीडियो देखी होगी जिसमें मैंने आपको बताया था कि 12 से 14 अक्टूबर के बीच में आपका जो पद कोड 133 है इसके लिए आपका टाइपिंग टेस्ट होना है। तो यहाँ से आप उस एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। तो जिन भी अभ्यर्थी का इसमें चयन हुआ था, पहले इसकी मेरिट लिस्ट लग गई थी, जिन भी अभ्यर्थी का मेरिट लिस्ट में नाम आया है तो वो अपना एडमिट कार्ड यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों ये लेटेस्ट अपडेट था। तो दोस्तों आगे भी उत्तराखंड से संबंधित हर एक छोटी बड़ी जानकारी के लिए देखते रहें हमारे चैनल डेडिकेशन हब को। और दोस्तों UKSSC से जुड़ा हुआ कोई भी अगर अपडेट है तो सबसे पहले हमारे चैनल के द्वारा आपको बताया जाएगा। तो दोस्तों मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो सेशन में। तब तक के लिए पढ़ते रहें, खुश रहें और मेहनत करते रहें। उत्तराखंड देवभूमि मातृभूमि, शत शत वंदन अभिनंदन। उत्तराखंड देवभूमि मातृभूमि, शत शत वंदन अभिनंदन। दर्शन संस्कृति धर्म साधना, दर्शन संस्कृति धर्म साधना, श्रम रंजित तेरा कण कण। अभिनंदन।